हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ हार्दिक स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मैग्नीफाई योर नॉलेज पर। आज हम जानेंगे हमारी बॉडी के कुछ कॉमन एक्ट, बिहेवियर और रिएक्शंस यानी क्रियाओं के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं। वी विल स्टार्ट विद कफ। व्हाई डू वी कफ? हम खांसते क्यों हैं? जब हमारे थ्रोट में म्यूकस, बैक्टीरिया या पार्टिकल्स की वजह से इरिटेशन होता है तो हमारे माइंड को एक सिग्नल पहुंचता है जिससे लंग्स में प्रेजेंट एयर हाई प्रेशर के साथ कफ के रूप में एक्सपेल होती है। इससे हमारा थ्रोट क्लियर हो जाता है। देन कम्स स्नीजिंग। व्हाई डू वी स्नीज? हम छींकते क्यों हैं? हमें छींक हमारी नोज में इरिटेशन की वजह से आती है। जब हमारी नोज में फॉरेन पार्टिकल्स जैसे डस्ट, स्मोक एंटर कर जाते हैं तो हमारी माइंड को एक सिग्नल पहुंचता है एंड देन माइंड इन पार्टिकल्स को रिमूव करने के लिए हमारी मसल्स के पास एक सिग्नल सेंड करता है जिससे हमारी मसल्स एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस क्रिएट करती है। दिस कॉम्प्लेक्स प्रोसेस इज कॉल्ड स्नीजिंग। देन कम्स हिकअप। व्हाई डू वी हिकअप? हमें हिचकियाँ क्यों आती है? हमें हिचकियाँ हमारे डायफ्राम की वजह से आती है। डायफ्राम मीन्स अ लार्ज मस्कुलर शीथ जो कि हमारे चेस्ट में प्रेजेंट होता है। डायफ्राम हमें रेस्पायर करने में हेल्प करता है। जब हम इनहेल करते हैं तो हमारा डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट होता है, जब हम एक्सहेल करते हैं तो हमारा डायफ्राम रिलैक्स होता है। लेकिन जब हम ज़्यादा खाना या ज़्यादा जल्दी खाना खा लेते हैं तो हमारा स्टमक एक्सपेंड हो जाता है जिसकी वजह से हमारा डायफ्राम एक प्रॉपर वे में कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं हो पाता, जिससे हमारा डायफ्राम जर्की वे में एयर को सक करता है, जिसकी वजह से हमारे ग्लोटिस फ्लैप सडनली ओपन क्लोज होते हैं जिससे एक साउंड प्रोड्यूस होती है और वो साउंड हिकअप के रूप में बाहर आती है। देन कम्स बर्पिंग। व्हाई डू वी बर्प? हमें डकार क्यों आती है? हमें डकार तब आती है जब हमारे पेट में किसी रीजन से हवा चली जाती है। यह हवा जल्दी खाना खाने से या मुंह से सांस लेने से हमारे पेट के अंदर चली जाती है। जब हमारे पेट के अंदर पहले से हवा मौजूद होती है तो जब हम कुछ खाते पीते हैं तो यह हवा बर्फ के रूप में बाहर आती है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। ऐसी ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल मैग्नीफाई योर नॉलेज। जय हिंद।